स्कूल के मरम्मत के पैसों का किया बंदरबांट। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश सरकार के स्कूलों की हालत सुधारने के लिए ग्राम प्रधानों को जिम्मेदारी सौंपी है, लेकिन ग्राम प्रधान सरकार की मंशा पर पानी फेरते नजर आ रहे हैं। वहीं पर एक मामला ग्राम आदमपुर में स्थित प्राथमिक विद्यालय में बाउंड्री का कार्य चल रहा है, जिसमें ग्राम प्रधान प्रतिनिधि लेखराज तिवारी के द्वारा स्कूल की बाउंड्री में पुरानी पीली फूटी हुई ईंटों का प्रयोग किया जा रहा है और ना ही मानक के स्तर पर मटेरियल का प्रयोग किया जा रहा है एवं सही मानकों के स्तर पर कार्य नहीं कराया जा रहा है। लेकिन सरकार के द्वारा पूरा पैसा आ रहा है, लेकिन ग्राम प्रधान उस पैसे को गबन किया जा रहा है। तब इस संबंध में ग्राम विकास अधिकारी से बात की तो उन्होंने बताया कि इस बात का मुझे तो अभी आपने बताकर पता चला है, जांच कराकर आवश्यक कार्यवाही की जाएगी। लेकिन ऐसा ही मामला कुछ दिन पहले रानहेरा गांव भी में आया था, लेकिन उसकी भी जांच तो हुई, लेकिन कार्यवाही आज तक कोई भी नहीं हुई। और अब तो ऐसा लगने लगा है कि अधिकारियों की जांच भी खोखला नजर आने लगी है। अब जनता किसका सहारा ले? अब अधिकारी भी जांच तो करते हैं, लेकिन नहीं क्यों नहीं लगाई जा रही? हमें तो मालूम नहीं है जी। अब कैसे कह सके? कौन बनवा रहा है? ये प्रधान है। क्या नाम है प्रधान का? लेखन प्रधान। लेखराज। अच्छा, उनके द्वारा ये निर्माण कार्य कराया जा रहा है। ठीक है। मसाला कैसा लगाया जा रहा है? कितने का लगाया जा रहा है? 5 एक का। 5 एक का। और ये जो ईंट जो लगाई जा रही है, ये ऐसा कैसी लगाई जा रही है? पुरानी या नहीं? पुरानी है। अच्छा, पुरानी ईंटें लगाई जा रही है। मैम, आदमपुर गांव में प्राइमरी स्कूल है जिसमें पुरानी ईंटों का प्रयोग किया जा रहा है, जो बाउंड्री वॉल में। मुझे जानकारी आपने दी है, इसकी जांच करवानी है। वैसे तो ग्राम पंचायत अपनी योजना बनाती है, एस्टीमेट क्या है, कैसे है, इसको दिखवा देंगे। जो बाहर से लाके वो ईंट लगाई जा रही हैं, वहाँ पे कोई पहले से कोई ईंटें नहीं थी? कोई जानकारी नहीं है, अभी आपने बताया, इसको हम जांच के लिए भेजते हैं, कल भेज देंगे। मैडम, जैसे बात की जाए जांचों की, तो जांचों में पहले रानहेरा गांव का भी एक मामला आया था स्कूल का, उस पर भी आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। ये जांचें चलती रहेंगी या कोई कार्रवाई भी होगी? ये कार्रवाई होगी, पूरी कार्रवाई होगी। रानहेरा पर अभी रानहेरा में तो आपके सामने जो निर्माण कार्य उसने कहा था मैंने काम रुकवा दिया है और ऐसा कोई शिकायत नहीं मिलेगी। मैम, उस दिन तो वो काम रुक गया, लेकिन यातायात वह काम वैसे की तैसे ही चला रहा, तो उसके बारे में वहाँ पर कोई भी अधिकारी नहीं गया। इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? अभी तो दोबारा इस बात की पता नहीं है मुझे कि वहाँ पर दोबारा भी वही रिपीट कर रहे हैं काम। नहीं, वहीं से स्टार्ट हो गया था मैम, अगले दिन ही वो कार्य स्टार्ट हो गया। काम पूरा हो गया होगा। हाँ, पूरा हो गया था।